नमस्कार दोस्तों, आदि एस्ट्रोलॉजिकल सर्विसेज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जितने भी रोग हम जितने भी रोगों से हम लोग पीड़ित हैं, उसका 3 कारण होता है। वो कारण क्या क्या है? एक है वात, पित्त और कफ। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कौन कौन से ग्रह के कारण वात रोग, पित्त रोग और कफ रोग होता है। जितने भी आपका डिजीज जो है, रोग जो होता है, वो किसी ना किसी ग्रहों के साथ उसका कनेक्शन है। और जितने भी डिजीज है, उसका जो मेन डिजीज है वो है वात, पित्त और कफ। तो कृपया इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। जैसे वात रोग देता है शनिदेव, पित्त रोग आपका सूर्य और मंगल पित्त रोग का कारण माना गया। चंद्र और गुरु कफ को देता है। कफ रोग का कारण चंद्र और गुरु को माना गया है। बुध ग्रह जो हमारे हैं, वो वात, पित्त और कफ तीनों के ही कारण माने गए हैं। शुक्र ग्रह वात और कफ, ये 2 रोग देते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ज्योतिष शास्त्र के बारे में कुछ और भी जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना प्रश्न लिख सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि जब भी मैं आपको ज्योतिष शास्त्र के बारे में कुछ जानकारी दूं, आप वो जानकारी का लाभ उठा पाए। तो चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।